गुफा दिखी है, हम उस गुफा की तरफ जा रहे हैं। बंदे कहते हैं वहाँ पे 7 मुंह वाला सांप रहता है, वो रही वो गुफा। घबराइएगा ना बस, हम सभी डरे पड़े हैं। खौफनाक मंजर है, मेरे तो अच्छा भी नहीं कर रही। क्या हो रहा है? पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे हटो। तो भाई ये धर्मशाला देख रहे हो, तो सूख कलम यहाँ रुके थे। धर्मशाला का ब्लॉग। धर्मशाला सही है, एकदम सस्ते में मिल गए। मैं 350 रुपये किराया इसका एक दिन का, 350 रुपये में मिल गई हमें। ये पीछे शेव कर रहा है, ओए आर्यन देखना। ये आ रहा है। कैसा है धर्मशाला, कैसी है? ठीक ठीक मच्छर ने परेशान करा हुआ है। कह रहा मच्छरों ने परेशान करा। ये देख लो धर्मशाला का व्यू। ये धर्मशाला मतलब सही है, अगर आपको सस्ते में रुकना है तो आप यहाँ आ सकते हो। रेलवे स्टेशन से बिल्कुल सीधा सीधा जो हर की पौड़ी के बीच रास्ता पड़ता है। धर्मशाला के बारे में कैसी लगी? एक तो आइए हम बजट के आपको हिसाब से देखा जाए ना, हम आपको अपना रूम दिखाते। हम जा रुके थे सस्ते में, तो गाइस ऐसे ही रूम मिलता है। और सही था, वेंटिलेटर का भी अच्छा सिस्टम दे रखा ये है। ये रहा पंखा, ये खिड़की, ये जो दे रखा है वेंटिलेशन के लिए, अगर देखा जाए तो पूरी तरीके सही था। ये 350 रुपये का हमें रूम पड़ा है। हम आराम से सोए। लोकेशन हम आपको मेंशन कर देंगे कमेंट में, बाकी आप देख लो खुद ही। सस्ते में रुकना चाहते तो इस धर्मशाला में आ जाना। धर्मशाला का नाम है बीकानेर धर्मशाला। भाई अभी हम जा रहे हैं ऋषिकेश, जो ऑटो से जा रहे हैं। आज हमारा दूसरा दिन है, पहले हम हरिद्वार में थे, अब हम जा रहे हैं ऋषिकेश में। कहाँ जा रहे हैं पता ही नहीं कहाँ जा रहे हैं। ऐसे ले ले भाई। फिर से ऋषिकेश आ गए हैं। ऋषिकेश हमें इतना अच्छा लगा था, तो हम पहले ठंड में आए थे, अब हम गर्मी में आ गए। पहले हम 2 जने आए थे, अब हम 4 जने आए। एक ये रहा बर्थडे बॉय। कैसा लग रहा है ऋषिकेश आके बताइए? हम तो पहले भी आए थे। अच्छा लग रहा है, दूसरी बार आया हूँ मैं। बुरा लग रहा है इसका साला परना हो गया मेरा। ये इसका मूड थोड़ा ऐसी रहता है। अब ज़रा व्यू देखिए गाइस। जानकी पुल पे आ गए हम, अभी इसे क्रॉस कर रहे हैं हम। तो दूसरी बार कैसा लग रहा है आगे? कमाल एकदम मौसम, जितनी बार आओ उतनी बार कम है। पहली बार भी आए थे, पहली बार से मन नहीं भरा था, दूसरी बार भी आ गए। पहले ठंड में, अब गर्मी में। लेकिन गर्मी में बहुत ज़्यादा भीड़ है, ठंड में बिल्कुल खाली मिला था हमें। कुछ भी नहीं था ठंड में गाइस। अब मैंने पिछली बार ब्लॉग देखा होगा तो वहाँ पे देखा होगा बिल्कुल भी रश नहीं था। अब दिखाना रश, बहुत काफी रश भीड़ है है गाइस, काफी रश है। देख ये देख नहा रहे हम। अभी हम नहाने का व्लॉग है हमारा। इसको देखो, अभी हमने इसको मम्मी बना दिया था। ये देखो, अभी ये पूरा मम्मी बन गया था। थोड़ी देर पहले हमने इसको पूरा रेत में भर दिया था, भंड हो गया था। ये बीच जैसा व्यू है। ये राम झूला है, राम झूला से थोड़ा सा इधर आके ये पूरा बीच जैसा व्यू है।
अगर आपको घाट पे नहाने का मन नहीं है, बीच पे जैसे नहाने का मन है, तो आप यहाँ आ सकते हैं। देखिए इधर, इससे पूछते हैं इसको कैसा लग रहा है यहाँ पे, कैसा लग रहा है यहाँ नहा के? मजा आ गया बहुत, लंदन टॉप। 1 घंटे से नहा रहे हैं हम यहाँ पे, 1-1.5 घंटे पानी में जाके 1-1.5 घंटे से ही नहा रहे सही में। तो बड़ा मज़ा आ रहा है भाई यहाँ पे, एकदम क्या व्यू है देखो। तो भाई अभी हम आपको एक कमाल की चीज दिखाने आ रहे हैं, जल्दी देखना, ऐसे ही रहना। और तू जिंदा हो जाइए एकदम से, ठीक है? ये देखो, तू आँख खोल लियो बस। ये देखो अभी हमने इसका क्या करा है। ये आर्यन लेटा हुआ है, इसको हमने पूरा सनबाथ दे रहे हैं। ये इधर नहा रहे थे हम। इंसान की मृत्यु के बाद भी इंसान जिंदा हो सकता है, ये मैं तो आप क्या कहना चाहेंगे? मैं अभी एक लाइव प्रूफ करके दिखाऊंगा। मेरी तरफ इधर कैमरा कीजिए। इसको देखो, ये देखिए इंसान जिंदा हो गया। गाइस आप सोच भी सकते हैं इंसान जिंदा हो गया। शकल दिखाइए इधर। आपको कोई परेशानी थी? आप ये पापड़ खा रहा है, पापड़। वो चाटू पापड़ खिला, खा ले आके, खिलाऊं तेरे को हाथों से। हाथ गंदे मेरे। यहाँ पे मॉल बना रखा है एक बंदे ने। तो भाई ये हमारा शुरू हो चुका है एक और चढ़ाई। आज हमारा ऋषिकेश में तीसरा दिन है। अभी हम जा रहे हैं नीर वाटरफॉल की तरफ। आधे घंटे से चल रहे हैं, ट्रैक ख़त्म ही नहीं हो रहा। सारे वाटरफॉल एकदम ऊपर को हैं। ये जा रहे हैं हम, व्यू देख लो। ये लोग जा रहे हैं आगे। 10 से 15 मिनट में ऊपर पहुँचेंगे। ऊपर पहुँच के व्यू दिखा दो आपको। 1 hour later. गुफा दिखी है, हम उस गुफा की तरफ जा रहे हैं। बंदे कहते हैं वहाँ पे 7 मुंह वाला सांप रहता है। अभी हम आपको आगे जाके दिखाएंगे। यहाँ से दिख नहीं रहा, थोड़ा बैक करता हूँ अभी मैं। वो रही वो गुफा, उसी गुफा की तरफ जा रहे हैं। बंदों का कहना है कि वहाँ से सांप वाप आता है। अभी हम उसी गुफा के अंदर जाएंगे। तो फाइनली हम इस गुफा की तरफ पहुँचने वाले हैं। आइए हम आपको यहाँ पे 7 मुंह वाले सांप के दर्शन कराते हैं। घबराइएगा ना बस।
यहाँ हम सभी डरे पड़े हैं। तो बताइए आपको कैसा लग रहा है, हम गुफा की तरफ जा रहे हैं, आपकी दिल की धड़कन कैसी हो रही है? खौफनाक मंजर है, मेरे तो अच्छा भी नहीं कर रही। क्या हो रहा है? पीछे हटो, पीछे हटो, पीछे हटो। यहाँ तो कुछ भी ना है। गाइस हम कहाँ डर रहे थे, हम भी ना बात के डर रहे बेकार थे, की डर रहे थे। यहाँ कुछ भी नहीं है, शायद वो गुफा ऊपर है। हमने पहली चेक कर ली, वो ऊपर जाके देखेंगे। आओ गाइस, चलते हैं ऊपर की तरफ, देखते हैं वाटरफॉल कैसा है। तो वाटरफॉल की तरफ पहुंच ही नहीं पा रहे, कल से निकले हुए हैं, एक दिन बीत गया, दूसरा जन्म आने को है, पता नहीं कब पहुंचेंगे वाटरफॉल पे। 2000 years later. तो फाइनली गाइस हम पहुंच चुके हैं नीर वाटरफॉल। कुछ ऐसा दिखता है नीर वाटरफॉल। इतने देर के बाद पहुंचे हैं, पता नहीं कब से चल रहे थे, आखिरकार पहुंच ही गए। देखिए झरना ऊपर से आ रहा है, कितना अच्छा व्यू है यहाँ का। बताइए कैसा लग रहा है, आपको भी अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करना। तो भाई ये वाला जो वाटरफॉल है ना, ये एकदम टॉप पे है। पहले तुम वाटरफॉल के पास पहुँचोगे तो तुम्हें ना 2 किलोमीटर या 1 किलोमीटर की एक्स्ट्रा चढ़ाई करनी पड़ेगी यहाँ तक आने के लिए। इससे पहले तुम्हें छोटे छोटे झरने दिखते रहेंगे, तो तुम्हें ना वहाँ कहीं नहीं रुकना, एकदम ऊपर आना है, एकदम टॉप पे वाला ये वाला झरना दिखेगा तुम्हें। इसको देखो कितना मज़ा आ रहा है, नहाते हैं, जा रहा है नहाने के लिए। क्या व्यू है गाइस, बिल्कुल ऊपर से आ रहा भाई एकदम, देखो कितना मज़ा आ रहा है। बताइए आपको नहा के कैसा लगा? आप आने के लिए कर रहे थे भैया, मैं भी यहाँ आया हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। मजा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है, अभी नहाऊंगा। नहा के देखिए, ठंडा मजा आएगा। यहाँ मत जाना, गहरा तो यहाँ पे भाई तैराकी है हमारे हरिद्वार के ही है भाई रहने वाले।